Hello students, welcome back. Welcome to Easy Biology Tutorials. Our today's topic is blood vessels. So we are going to start with the types of blood vessels. As we know, as everybody know, that there are three types of blood vessels: the arteries, the veins, and the capillaries. So let us start from the arteries. Arteries are the kind of blood vessels. They carry the blood from the heart to the other tissues. Arteries kya karte hain? You can remember the arteries as arteries. A for arteries. A for away. Away from heart. Away from heart means to all the body parts. And to all the body parts, kaun sa blood jayega? Oxygenated blood. Theek hai? They carry blood from heart to other tissues. They contain oxygenated blood except the pulmonary artery. If we have talk about the exception, then this exception of pulmonary artery is really, really very important. Their similar branches are called arterioles. Their smaller branches are called arterioles. Aapko maine pehle bhi bataya tha that how are blood vessels formed. Basically, arteries form the arterioles. Arterioles form the capillaries. Capillaries form the venules, and venules form the veins. ऐसे करके एक artery से एक vein बनती है. Artery क्या करती है? Blood part, body part को लेके आती है. And veins क्या करती है? Body part से लेके जाती है heart की तरफ. Oxygenated blood is present in every artery except the pulmonary artery. Yes, students. So, as now we are doing the blood vascular system. Blood vascular system में हम types of blood vessels पढ़ रहे हैं. Blood vessels के types भी पढ़ेंगे, उनका function भी पढ़ेंगे, और उनके basically हम structure को भी पढ़ेंगे. तो arteries का जो structure है, it is made up of three layers. ठीक है? Three layers: tunica intima. The inner layer is the squamous epithelium. Tunica and intima is the innermost layer. Tunica media, M for middle. And tunica externa means the external outermost layer. Tunica intima forms the inner layer. It is made up of squamous epithelium. Tunica media is the middle layer, and it forms the smooth. It is made up of smooth muscles and elastic fibers. Tunica externa is made up of the makes up the outer layer of the arteries. It is made up of the fibrous connective tissue with the collagen fibers. Fibrous connective tissue with collagen fibers. Yes. So this is all about the arteries. Arteries is made up of three layers: tunica intima, tunica media, and tunica externa. Tunica intima is the innermost layer. It is made up of the squamous endothelium. Tunica media is the middlemost layer. It is made up of the smooth muscles and elastic fibers. Smooth muscles का क्या काम होता है? Constrict करना and dilate करना. ये हमारे control में नहीं होता, ये brain के control में होता है. It is involuntary. Involuntary का दूसरा नाम क्या है? Smooth muscles. Tunica externa. Tunica externa forms the outermost layer, and this outermost layer is made up of fibrous connective tissue with the collagen fibers. Yes, tunica externa consists of the outermost layer, and this outermost layer is made up of fibrous connective tissue, which is made up of collagen fibers. Yes. Now the next thing that we have to talk about are veins. Arteries के बारे में हमने बात कर ली है. Now our next topic is veins. Veins carry blood towards the heart. They carry the blood towards the heart. ये क्या करती हैं?
सारे बॉडी पार्ट से कलेक्ट करती हैं ब्लड को एंड द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड इज कलेक्टेड फ्रॉम ऑल द टिश्यूज ऑल द बॉडी पार्ट्स ऑल द बॉडी ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी एंड देन दीज वेन्स कैरी द ब्लड टू द हार्ट फॉर ऑक्सीजनेशन दे कंटेन द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड एक्सेप्ट द पल्मोनरी वेन क्योंकि पल्मोनरी वेन क्या करती है हार्ट से ब्लड लेके जाती है सॉरी लंग्स से ब्लड लेके आती है टुवर्ड्स द हार्ट इसलिए इसके पास क्या होता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है क्योंकि क्योंकि लंग्स क्या करती हैं लंग्स हमें हमारी वेन्स को ऑक्सीजनेटेड ब्लड प्रोवाइड कर देती हैं देयर स्मॉलर ब्रांचेस आर कॉल्ड वेन्योल्स ऑफ कोर्स मैंने आपको बताया आर्टेरियोल्स कैपिलरीज एंड वेन्योल्स आर्टरीज की स्मॉलर ब्रांचेस आर्टेरियोल्स एंड वेन्स की स्मॉलर ब्रांचेस आर नोन एज वेन्योल्स वेन्स क्या होती है वेन्स भी थ्री लेयर्स की बनी होती है बट ट्यूनिका मीडिया इज कंपैरेटिवली थिन जो ट्यूनिका मीडिया हमने देखा था आर्टरीज में बहुत ज्यादा थिक होती है आर्टरीज में तीनों लेयर्स होती हैं वो थिक होती हैं बट आर्टरीज वेन्स में जो तीनों लेयर्स होती हैं दे आर वेरी थिन थिन क्यों होती है क्योंकि इन्होंने क्या करना होता है इन्होंने बॉडी पार्ट्स हार्ट ने जब ब्लड पंप करना होता है आर्टरीज से आर्टरीज ने बाकी बॉडी पार्ट्स के हार्ट बहुत ही ज्यादा तेज प्रेशर के साथ ब्लड पंप करता है तो आर्टरीज के फटने का डर होता है क्योंकि इतना ज्यादा प्रेशर होगा तो कोई भी पाइप फट जाएगी इसलिए आर्टरीज है वो कंपैरेटिवली थिन बनी होती है थिक बनी होती है बट वेन्स बेचारी वेन्स के पास तो ना बैक फ्लो भी हो सकता है ब्लड का जैसे वेन्स है वो पैरों से ब्लड लेके आ रही है हार्ट के पास तो ऐसा हो सकता है कि वेन्स तो लेके आ रही हैं लेकिन क्या हो जाए बैक फ्लो ऑफ द ब्लड हो जाए है ना तो इसको प्रिवेंट करने के लिए उसके पास वाल्व्स भी होते हैं एंड कंपैरेटिवली टू आर्टरीज वेन्स आर थिन ठीक है क्योंकि इनको इतने थिक होने की जरूरत होती नहीं है इसीलिए ओके सो लेट अस गो टू द नेक्स्ट पार्ट नेक्स्ट पार्ट इज इन टिश्यूज आर्टेरियोल्स डिवाइड इंटू थिन वॉल्ड एंड सिंगल लेयर वेसल्स दे आर कॉल्ड कैपिलरीज They unite into venules. They form into venules. देखो देखो ये स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया था दिस इज द आर्टरी आर्टरी इज ब्रांचिंग अप इनटू आर्टेरियोल्स आर्टेरियोल्स इज फर्दर ब्रांचिंग इनटू कैपिलरीज कैपिलरीज ना सिर्फ एक ही लेयर की बनी होती है बिकॉज कैपिलरीज आर वेरी थिन थिन होने की वजह से ही डिफ्यूजन जो है वो अच्छे से हो पाती है क्योंकि अगर थिक होंगी आर्टरीज हमारी बहुत ज्यादा थिक है आर्टरीज में से डिफ्यूजन हो ही नहीं सकती है किसी भी टिश्यू में अगर एक्सचेंज चाहिए तो एक्सचेंज कैसे होगा थिन ब्लड वेसल्स के थ्रू होगा दे आर कॉल्ड कैपिलरीज एंड दे यूनाइट इनटू वेन्योल्स ये कैपिलरीज है ये कैपिलरीज यूनाइट करके वेन्योल्स बनाते हैं एंड ये जो वेन्योल्स हैं ये यूनाइट करके क्या बना देती हैं वेन्स बना देती हैं सो इन दिस वे द आर्टरी ब्रांच इनटू आर्टेरियोल आर्टेरियोल ब्रांच इनटू कैपिलरी capillaries branch into venules venules branch into the veins and then veins carry the blood from all the body parts to the heart and arteries carry the blood from heart to all the body parts theek hai that is all about the blood vessels and now ye aapko questions karne zaruri hain why do pulmonary vein consist of oxygenated blood next question is why do pulmonary artery consist of deoxygenated blood The next question is why are capillaries only one layer thick? Why are veins, why are arteries basically thicker than the veins? ठीक है
What is the difference between arterioles and venules? Where are they found? These are the questions that you need to solve on the basis of this topic of blood vessels that we had done so far. Okay, students, I think so. आपने ये questions को solve कर लिया होगा, note down कर लिया होगा. Now let us go further. Next thing is heart. Heart is a mesodermally derived organ located in the mediastinum. Mediastinum क्या होता है? Lungs के पास वाली जो जगह होती है, mediastinum उसको बोलते हैं. It is mesodermally derived. हमने पढ़ा था डाइवर्सिटी वाले चैप्टर में, देयर आर थ्री डर्मल लेयर्स जहां से एक ऑर्गेनिज्म एक ह्यूमन बीइंग की फॉर्मेशन होती है, ह्यूमन बीइंग पैदा होता है. इट इज द एपिडर्मिस, द मेसोडर्म एंड द एंडोडर्म. तो हार्ट कहाँ से बना है? हार्ट मेसोडर्म से बना है. हार्ट इज मेसोडर्मली डिराइव्ड ऑर्गन. इट इज प्रेजेंट इन द मीडियास्टिनम. इट इज प्रोटेक्टेड बाय डबल लेयर्ड पेरिकार्डियम. हार्ट के अराउंड क्या कौन सी लेयर होती है? पेरिकार्डियम लेयर होती है. लंग्स के अराउंड कौन सी लेयर होती है? प्लूरल लेयर होती है. यस, तो प्लूरल फ्लूइड होता है लंग्स के अराउंड, वैसे ही पेरिकार्डियल फ्लूइड होता है हार्ट के अराउंड. इट इज प्रोटेक्टेड बाय डबल लेयर्ड पेरिकार्डियम. पेरिकार्डियम इज डबल लेयर्ड. द पेरिकार्डियल स्पेस बिटवीन द पेरिकार्डियल मेम्ब्रेन इज फिल्ड विद द पेरिकार्डियल फ्लूइड एंड दिस पेरिकार्डियल फ्लूइड हेल्प्स इन द रिडक्शन ऑफ द फ्रिक्शन बिटवीन द हार्ट वॉल्स एंड द सराउंडिंग टिश्यूज. देयर इज नो और वेरी लेस फ्रिक्शन बिटवीन द हार्ट वॉल्स एंड द सराउंडिंग टिश्यू. दैट्स व्हाई द पेरिकार्डियल स्पेस इज फिल्ड विद द पेरिकार्डियल फ्लूइड. ठीक है, ताकि कभी भी हम जंप कर रहे हैं, कभी भाग रहे हैं, कभी कोई एक्सरसाइज कर रहे हैं, कभी डांस कर रहे हैं, तो किसी भी तरीके का हमें डिस्टरबेंस ना हो, हमारे हार्ट है जो फ्रिक्शन ना क्रिएट हो जाए. फ्रिक्शन क्रिएट होने की वजह से उसको चोट लग जाएगी, बिकॉज यू नो दैट हार्ट इज अ विजरल ऑर्गन. तो ये सब चीजों को प्रिवेंट करने के लिए क्या होता है, इसके अराउंड पेरिकार्डियल लेयर्स प्रेजेंट होती हैं. द नेक्स्ट थिंग इज स्ट्रक्चर ऑफ द हार्ट. Structure of the heart is, heart has four chambers, two upper artery and two lower ventricles. हमने पढ़ा था कि heart के दो parts होते हैं, ventricles and auricles. Auricles या articles जो होते हैं basically, arteria या auricles. Arteria are the upper part and ventricles are the lower part. Left and right heart होता है, left ventricle, right ventricle. लेफ्ट आर्ट्रिया एंड राइट आर्ट्रिया, चार पार्ट्स होते हैं हमारे हार्ट के, चार चैम्बर्स होते हैं. इसीलिए अवर हार्ट इज नो, आई एम सो सॉरी स्टूडेंट्स, मुझे लगता है नेटवर्क प्रॉब्लम आ गई थी जिसकी वजह से द मीटिंग वॉज क्लोज्ड. ओके, सो लेट मी रीस्टार्ट द मीटिंग. हाँ जी, we were discussing about the walls. Heart has four chambers, two upper arteria and two lower ventricles. The walls of the ventricles are much thicker than that of artery. Yes.
अब ये बताओ कि आर्ट्रिया की जो वॉल्स है वाई आर दे थिकर देन दैट ऑफ वेंट्रिकल्स. स्टूडेंट सेम थिंग है, जैसे कि आर्टरीज एंड वेन्स के स्ट्रक्चर में डिफरेंस होता है, वो इसलिए होता है क्योंकि आर्टरीज ने क्या करना होता है, बहुत ज्यादा प्रेशर के साथ ब्लड लेके जाना होता है टुवर्ड्स द बॉडी पार्ट्स. वैसे ही आर्टरी जो आर्ट्रियम होते हैं, इन्होंने तो ब्लड रिसीव करना होता है, लेकिन जो वेंट्रिकल्स होते हैं उन्होंने ब्लड पंप करना होता है. तो उनको ब्लड पंप करने के लिए बहुत ही ज्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है. अगर इनकी जो वॉल्स हैं आर्टरीज की तरह थिन होंगी, तो हार्ट के वेंट्रिकल्स के फटने का, बर्स्ट होने का, टूटने का डर होगा. सो स्टूडेंट्स, दिस इज द बेसिक रीजन कि आर्टरियाज की जो वॉल्स हैं दे आर थिनर इन कंपैरिजन टू वेंट्रिकल्स. अब देखो, दो आर्ट्रियम है, दे आर सेपरेटेड बाय इंटर आर्ट्रियल सेप्टम, एंड दो वेंट्रिकल्स हैं, दे आर सेपरेटेड बाय इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम. इंटर आर्ट्रियल एंड इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम वर्क्स एज द फंक्शन फॉर द सेपरेशन ऑफ द टू आर्ट्रियाज एंड टू वेंट्रिकल्स रिस्पेक्टिवली. मतलब लेफ्ट और राइट के बीच में सेप्टा होता है. अब देखो कि अगर मैं आपको बताती हूँ कि यस, ब्लू बेबी सिंड्रोम तो सबको पता होगा, इसके बारे में हम आगे भी पढ़ने वाले हैं. बट वेंट्रिकल्स और आर्ट्रियम वो कैसे सेपरेटेड हैं, ऑरिकल्स एंड वेंट्रिकल्स, बेसिकली उनके पास क्या है, वॉल्स प्रेजेंट है. वॉल्व्स, वॉल नहीं बोल रही हूँ मैं, वॉल्स बोल रही हूँ. वॉल्व, ठीक है. ये क्या करते हैं, ये वॉल्स जो होते हैं यूनिडायरेक्शनल फ्लो को गाइड करते हैं एंड पैसेज ऑफ ब्लड को भी गाइड करते हैं फ्रॉम द ऑरिकल्स टू द वेंट्रिकल्स. हाँ जी, यस, दैट इज ऑल अबाउट द हार्ट. अब इसी स्लाइड पे दोबारा से नजर लगा लेते हैं. हार्ट हैज फोर चैम्बर्स, टू अपर टू लोअर. द वॉल्स ऑफ द वेंट्रिकल्स आर मच थिकर देन दैट ऑफ आर्ट्रिया. आर्ट्रिया आर सेपरेटेड बाय इंटर आर्ट्रियल सेप्टम एंड वेंट्रिकल्स आर सेपरेटेड बाय इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम. इंटर आर्ट्रियल एंड इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम आर द सेप्टम्स दैट सेपरेट्स द टू आर्ट्रियाज एंड टू वेंट्रिकल्स रेस्पेक्टिवली. यस, हम बात करने वाले हैं वॉल्स की, द बाइकस्पिड एंड द ट्राइकस्पिड वॉल. देखो, इन बिटवीन आर्ट्रियम एंड वेंट्रिकल देयर इज थिक फाइबरस आर्टीरियो वेंट्रिकुलर सेप्टम विद एन ओपनिंग. आर्टीरियो वेंट्रिकुलर सेप्टम होता है दैट इज थिक एंड मेड अप ऑफ फाइबरस टिश्यू. थिक होता है, फाइबरस टिश्यू का बना होता है, एंड ये वॉल क्या है, ओपन करता है विद एन ओपनिंग. राइट वाली साइड ट्राइकस्पिड वॉल्व इज प्रेजेंट,
left only side bicuspid valve is present. Students, why is this wall known as the tricuspid and the bicuspid wall respectively? Due to this is a bicuspid wall. It is made up of the two muscular flaps. This is the tricuspid wall. Tricuspid wall is basically made up of the three flaps. इसमें three flaps हैं and इसमें two flaps हैं. इसलिए bicuspid and tricuspid is the name that is given to the two walls respectively. एंड ये क्या करते हैं, वॉल्स यूनिडायरेक्शनल फ्लो ऑफ ब्लड को सपोर्ट करते हैं एंड जो ब्लड का फ्लो है उसको भी गाइड करते हैं. बाइकस्पिड वॉल, उसका नाम क्या है, मिट्रियल वॉल. मिट्रियल वॉल इज इंपॉर्टेंट. व्हाट इज द नेम ऑफ द मिट्रियल वॉल? सेकेंड नेम ऑफ द मिट्रियल वॉल इज बाइकस्पिड वॉल. इट इज मेड अप ऑफ टू कस्प्स and it is between left atrium and left ventricles. Har ek word important hai, har ek word important hai. Okay students, so ye dekho, tricuspid and bicuspid wall allow the flow of blood only in one direction, that is from the atria to the ventricles. Right ventricle has an opening to the pulmonary artery and left ventricle has opening to aorta. Right ne pulmonary artery ki taraf jana hai, uske paas tricuspid valve hai. These openings have semilunar valves, they prevent the backflow of the blood. Semilunar valve kahan pe present hote hain? Semilunar valve respective veins mein present hote hain, sorry respective arteries mein present hote hain. ठीक है, नाउ लेट मी राइट यू अप अ क्वेश्चन. व्हाई आर द वॉल्स ऑफ द वेंट्रिकल्स थिकर? व्हाई इज ट्राइकस्पिड वॉल नेम्ड सो? What is the function of semilunar wall? Okay, where are they present? Semilunar wall ki presence bhi likhni hai, location bhi likhni hai. Okay students, let us move to the next part, that is this is a diagram of the heart. This diagram is very interesting. स्टूडेंट्स, रेड वाली जो है दे आर द आर्टरीज, ब्लू वाली है दे आर द, बेसिकली ब्लू वाली जो है दे डिनोट द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड. ये सुपीरियर वेना कैवा ऊपर वाले पार्ट से ब्लड लेके आ रही है, ये इंफीरियर वेना कैवा नीचे वाले पार्ट से ब्लड लेके आ रही है. देखो हमारे ना हमारे हार्ट है, जहां पे हार्ट के ऊपर जितने भी ऑर्गन्स हैं, फेशियल पार्ट्स दैट आर फेशियल पार्ट्स और द अदर पार्ट्स दैट आर अबव हार्ट
are carried the blood through the superior vena cava and inferior vena cava carries blood from inferior body parts to the heart. हाथ से नीचे वाले जो ऑर्गन्स है उनसे लेके आती है इंफीरियर वेना कैवा, ऊपर वाले पार्ट से सुपीरियर वेना कैवा. वेन्स के पास क्या होता है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है. एंड दिस इज द ऑक्सीजनेटेड, दिस इज आल्सो द डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, बट दिस आर्टरी इज द पल्मोनरी आर्टरी. यू हैव टू रिमेम्बर दैट. देखो स्टूडेंट्स, दिस आर्टरी इज द पल्मोनरी आर्टरी एंड ये वाली 1, 2, 3, 4 दीज आर द पल्मोनरी वेन्स. ठीक है, ये रेड में इंडिकेट की गई है. तो हमने ड्रॉ क्या करना है, बेसिकली हमने एक हार्ट लाइक स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है विद फोर चैम्बर्स. दिस इज अवर हार्ट. ऊपर वाली साइड बिल्कुल हमने क्या कर देनी है, आयोटिक या आयोटा ड्रॉ कर देनी है. उसके बाद वी हैव टू ड्रॉ द पल्मोनरी आर्टरी, देन द पल्मोनरी वेन्स, पल्मोनरी वेन्स ऑन द बोथ साइड. स्टूडेंट्स दिस इज ऑल अबाउट दैट यू हैव टू डू. ऊपर से हमारी आ रही है सुपीरियर वेना कैवा, नीचे से हमारी आ रही है इंफीरियर वेना कैवा. अगर आप लोगों ने इतनी डायग्राम बना दी, आई एम श्योर कि आपको बहुत ज्यादा अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे डायग्राम में. ठीक है, डायग्राम मैं आपको नेक्स्ट क्लास में दोबारा से समझा दूंगी. नाउ लेट अस हैव अ लुक एट द अदर पार्ट्स ऑफ द हार्ट. लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी, यू गॉट इट, लेफ्ट पल्मोनरी वेन्स, लेफ्ट आर्टरियम, दिस इज द आर्टरियम पार्ट एंड दीज आर द वेंट्रिकल्स. ठीक है, दिस इज द कोरोनरी आर्टरी. कोरोनरी आर्टरी बच्चों क्या होता है, कोरोनरी आर्टरी ब्लड सप्लाई करती है हार्ट को, क्योंकि हार्ट को सबसे ज्यादा एनर्जी चाहिए हमारी बॉडी में, क्योंकि हार्ट हमेशा बीट करता रहता है. कोरोनरी आर्टरी हार्ट को ब्लड देती है. दिस इज द कार्डियक वेन. कार्डियक वेन क्या करती है, कार्डियक वेन हार्ट से ब्लड लेके आती है हार्ट की तरफ से. जब हार्ट भी तो डीऑक्सीजनेट कर देता है ब्लड को, तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो कार्डियक वेन ऑक्सीजनेट करके कार्डियक आर्टरी में दोबारा से कोरोनरी आर्टरी में ले आती है. This is the left ventricle and this is the apex of the heart. This is the inferior vena cava. This is the right ventricle. Yeah, this is the coronary artery. This is the coronary artery again. ठीक है, तो एक मिनट मुझे डिनोट कर लेने दो. फर्स्ट ऑफ ऑल ये कोरोनरी आर्टरी भी ब्लड दे रही है हार्ट को. दिस इज द राइट आर्टरियम, दिस इज द राइट पल्मोनरी वेन्स, दिस इज द पल्मोनरी ट्रंक. बेसिकली पल्मोनरी ट्रंक क्या है, लेफ्ट आर्टरी का जो पार्ट है उसको पल्मोनरी ट्रंक बोल देते हैं. राइट पल्मोनरी आर्टरी असेंडिंग आयोटा, आयोटा है जो आयोटा का असेंडिंग पार्ट है एंड ये आयोटा का डिसेंडिंग पार्ट है एंड दिस इज द सुपीरियर वेना कैवा. दैट वाज ऑल अबाउट द हार्ट. एंड स्टूडेंट्स देखो, व्हाइट बोर्ड के ऊपर यहाँ पे विद द हेल्प ऑफ दिस यू नो मीटिंग एनोटेशन, व्हाइट बोर्ड के ऊपर थोड़ी हार्ट की जो डायग्राम होगी, क्योंकि मैं माउस की हेल्प से ड्रॉ करूंगी तो शायद इतनी अच्छी ना ड्रॉ हो पाए, बट साथ ही साथ अगर आप मेरे साथ ड्रॉ करते रहोगे विद द हेल्प ऑफ पेपर एंड पेन तो आप अच्छे से ड्रॉ कर सकते हो. बेसिकली मैंने आपको बता दिया दैट यू हैव टू ड्रॉ स्ट्रक्चर ऑफ द हार्ट एंड यू हैव टू ड्रॉ द आयोटा. आयोटा के बाद आपको पल्मोनरी आर्टरी, सुपीरियर इंफीरियर वेना कैवा एंड पल्मोनरी वेन्स ड्रॉ करनी है. That is all about your heart and heart parts. Okay, students, that was all about today's class. Have a nice day and thank you.